यह काढ़ा आयुर्वेदिक नुस्खा है और हम सब काढ़ा पीने में विश्वास रखते हैं। यह इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाता है। सर्दी, खांसी, जुकाम, सर भारी, बदन दर्द सब में यह राहत दिलाता है। यह काढ़ा बच्चे से लेकर बड़े तक आराम से पी लेते हैं। मात्र 2-3 चीज़ों से बन जाता है। एक बार इस काढ़े को ज़रूर आजमाएं। यह काढ़ा चाय की तलब को भी कम करता है। 1 कप काढ़ा बनाने के लिए मैं 2 कप पानी ले रही हूँ और यह 200 ml का कप है, तो दोनों कप पानी मैं तपेली में डाल देती हूँ और इसे गैस पर चढ़ा देती हूँ। 11 काली मिर्च या 11 ब्लैक पेपर को कूट कर डालेंगे। काली मिर्च मैंने दरदरा कूट लिया है और इसे पानी में डाल देंगे। 1 छोटा चम्मच धनिया पाउडर, इसे भी डाल देंगे। अब आंच को मीडियम कर देंगे और इन सबको 10 मिनट के लिए उबलने देंगे। काली मिर्च की तासीर गर्म होती है। यह सर्दी जुकाम के बैक्टीरिया को बाहर निकालता है। गुड़ भी गर्म होता है और धनिया की तासीर ठंडी होती है, इसलिए इसमें धनिया पाउडर डाला जाता है और धनिया पाउडर हाजमे के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है। बीच बीच में 1-2 बार चम्मच से घुमा देंगे। 10 मिनट हो गया है उबलते हुए। अब 1 टेबल स्पून से थोड़ा ज़्यादा गुड़ डालेंगे और 5 मिनट के लिए फिर से उबलने देंगे। यदि मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। 5 मिनट हो गए हैं और अब काढ़े को छान कर सर्विंग कप में भर देते हैं। अब इसमें 1 चम्मच असली घी डालेंगे। घी गले के खराश को मिटाता है और बलगम को बाहर निकालने में मदद करता है, इसलिए इसमें घी डाला जाता है। इस काढ़े को सवेरे और रात को गरम गरम पीने से सर्दी खांसी से राहत मिलती है। बच्चों को देने के लिए काली मिर्च की मात्रा 2 या 3 होनी चाहिए। एक बार इस काढ़े को ज़रूर आजमाएं।